ब्लू ब्लू पानी। काफ़ी वाटर एक्टिविटी कर सकते हैं यहाँ पे। हेलो गाइस, गुड आफ्टरनून। और दुबई में 2:15 हो रहे और आज है 6 मार्च और आज हम लोग जा रहे हैं दुबई मरीना और पाम जुमेरह। देखते हैं वहाँ पर क्या क्या एक्टिविटीज़ करने हमें मिलता है। अभी तक तो हमने बुक नहीं किया है, सो देखते हैं शायद वहाँ पे जाके हमें कुछ एक्टिविटीज़ सस्ते में मिल जाए, चीप में मिल जाए, क्योंकि हम यहाँ पे देख रहे थे तो काफ़ी महंगा था एक्टिविटीज़। तो हमारे पास उतना बजट नहीं है। अभी लास्ट है हमारे ट्रिप का, सेकेंड लास्ट डे है। तो अभी हम लोग रेडी है और निकलने के लिए रेडी है। और एक्चुअली हम लोग ना मेट्रो से ही जाने वाले हैं। यहाँ से ग्रीन लाइन से जाएंगे ब्रूजमैन से चेंज करेंगे तो वहाँ पर एक रेड लाइन में दुबई मरीना करके एक स्टेशन है शायद, मेट्रो स्टेशन। तो वहाँ पे हम उतरेंगे और वहाँ से वॉकिंग है 10-15 मिनट, 10-12 मिनट का। तो देखते हैं, क्योंकि टैक्सी से हमें 70 to 80 दिरहम पड़ जाएंगे और खाली जाने के लिए। और अभी अगर हम लोग मेट्रो से गए तो शायद 20-25 दिरहम लगेंगे दोनों का। तो अभी रेडी है अभी निकलने के लिए। चलो अभी फटाफट निकलते हैं। तो गाइस अभी बैठा हूँ मैं ट्रैम में, दुबई मरीना स्टेशन उतरने के बाद हमें ट्रैम लेना पड़ा बीच पे आने के लिए। बिकॉज JBR 1 मतलब जुमेरह लेक टावर 1, जुमेरह लेक टावर 2, वहाँ पर 2 जगह पे बीच है। तो हमने वहाँ से ट्रैम लिया दुबई मरीना मेट्रो स्टेशन से और अभी JBR 2 पे उतरने वाले हैं, क्योंकि JBR 2 मेट्रो स्टेशन ट्रैम स्टेशन के वहाँ से पास में ही है बीच इसके लिए। दुबई में ग्रीन लाइन में मेट्रो चलती है और रेड लाइन में मेट्रो चलती है। ऑरेंज लाइन के लिए ट्राम है। बीच अच्छा शूट करने के मशीन से। तो गाइस फाइनली 5 to 7 मिनट का वॉक करके हम पहुंच गए हैं JBR 2, मतलब जुमेरह बीच रेसिडेंस 2। एक्चुअली यहाँ पे 2 है, जुमेरह JBR 1 भी है, JBR 2 भी है। तो JBR 1 में हम लोगों ने ट्रैम स्टेशन पे नहीं उतरा बिकॉज वहाँ से वॉकेबल डिस्टेंस ज़्यादा था और यहाँ से वॉकेबल डिस्टेंस जस्ट 5 to 7 मिनट था। और जस्ट हम लोग जैसे आए, हम लोग भूख लगा था तो KFC भी खा लिया। KFC भी बहुत अफोर्डेबल था, 33 में मेरा हम दोनों का ही ऑलमोस्ट तो पेट भर गया। तो अगर कभी भी आ रहे हैं आप मेट्रो से तो आप दुबई मरीना उतरना, दुबई मरीना से ट्रैम लेना, ट्रैम लेने के बाद में आप JBR 2 पे आना और JBR 2 से 5 to 7 मिनट वॉक करके आपको दिखेगा ये सुंदर सा नज़ारा बीच। चलो थोड़ा नीचे उतरते हैं, पिकनिक तो नहीं लेके आए हैं। तो चलो अभी जाते हैं बीच की तरफ। आगे आगे हम तो पहन के आए हैं ये शूज़ और हमें आना था पहन के स्लीपर्स एंड बीच ऐसा कुछ नहीं पहने हुए, बट हमें हमारे शूज़ गंदे हो जाएंगे ना। ओ टर्न करके आ रहा है बीच से। अगर हम लोग पूछते हैं अगर कुछ वाटर स्पोर्ट्स करना है, नहीं तो मोस्टली तो सब ऑनलाइन बुक करके आते हैं। तो गाइस हम फाइनली अभी बीच पे खड़े हैं और ये देखो ब्लू ब्लू पानी। काफ़ी वाटर एक्टिविटी कर सकते हैं यहाँ पे। तो गाइस हम लोग शॉर्ट और टी शर्ट नहीं गए थे, इसके लिए अभी पानी में नहीं उतर रहे, बीच पे नहीं नहा रहे। पहुँचे हम बीच पे ही आए और कल जा रहे हैं। तो कोई नहीं, अभी नेक्स्ट टाइम देखते हैं। बाकी वहाँ पे बहुत सारा वाटर स्पोर्ट्स वगैरह भी था, जेट स्की था और पुराना बहुत सारे राइड्स थे।
वाटर स्पोर्ट्स चालू है, बनाना बोट्स एंड जेट स्की एंड यॉट वगैरह भी है वहाँ पर, एक्वा फन। ये हम लोग बीच पे ही खड़े हैं, हमारा मन बहुत कर रहा है आने का, बट हम क्या करें अभी, लेकिन ठंडी मतलब तो एक बार उतर जाने का मज़ा आ जाता। शॉर्ट्स और टी शर्ट लेके आता तो उतर जाते हैं आराम से। मैं सोचा भी था यार नहीं लेके आप लोग आना तो जरूर नेक्स्ट टाइम जब आएंगे। बट ऑल सेम है गोवा का भी सेम ही, हाँ गोवा का भी सेम ही बीच है, बट यहाँ पे सेम ब्लू सेम पानी है। यस ज़्यादा क्लीन है। यस, तो मतलब यहाँ का थोड़ा सा लग रहा है कि बाकी काम जुमेरा वगैरह भी है ना, और बाकी मतलब आजू बाजू बहुत सारे बड़े बड़े बिल्डिंग्स हैं। हाँ, तो एक्टिविटीज़ भी हम करने वाले थे, बट इस बार तो नहीं किया। अभी नेक्स्ट टाइम आएंगे तो हम ज़रूर करेंगे। देखो आप लोग आओ तो ज़रूर करो। और यहाँ पे बहुत सारे अपार्टमेंट्स वगैरह मिलते हैं Airbnb पे, तो यहाँ पे बुक कर सकते हो आप। पाम जुमेरा है तो पाम जुमेरा डालोगे तो वहाँ पे बहुत सारे आपको Airbnb पे बहुत सारे आपको 1500 में 2000 में 2500 में रूम्स मिल जाते हैं, फ्लैट्स मिल जाते हैं, और शेयरिंग बेसिस पे भी, और पूरा इंटायर बुक करना तो भी मिल जाते हैं। तो पीछे मेरे पीछे देख सकते हो आप कितने बड़े बड़े बिल्डिंग है, 90 फ्लोर पे। हाँ, ऐसे बड़े बड़े टावर्स में। हाँ, हम लोगों ने देखा था बट पूरा ऑल बुक हो चुका था, इसके लिए नहीं कर पाए। कोई नहीं, अभी नेक्स्ट टाइम करेंगे। इस बार तो 1 hour later. हम लोग अभी बैठ गए, थक गए चल चल के, अभी बैठ गए। और जाने का तो बहुत मन कर रहा है, लेकिन कैसे जाया है, मतलब पूरा गीला हो जाएगा। फिर अभी कोविड का टाइम है, पता नहीं क्या होगा, दिमाग खराब हो जाएगा तो सोच के। तो हमारे पास एक दिन और टाइम रहता, मतलब अगर हम परसों जा गए तो फिर कल आते बीच पे। 2 hours later. तो गाइस फाइनली अभी हम लोग बैठे बैठे पक गए हैं, और अभी थोड़े टाइम में सनसेट भी होने वाला है। देखो बस अभी दुबई में 5:45 हो रहे हैं, दुबई में 5:45 हो रहे हैं, तो अभी थोड़ा टाइम में निकलेंगे। जैसे सनसेट हो जाएगा और सब निकल जाएंगे, क्योंकि बैठे बैठे पक गए हैं। तो हम लोगों ने खाया तो अभी सनसेट हो जाएगा फिर निकल जाएंगे सेम वैसे ही, सेम रूट से। मेट्रो, ट्रैम, मेट्रो अच्छा है। पब्लिक ट्रांसपोर्ट। तो हम थोड़े टाइम में निकल जाएंगे, जैसे सनसेट होगा वैसे ही हम सेम निकल के फिर होटल पे चले जाएंगे। तो ये दुबई का ट्रिप काफ़ी मज़ा आया, हर चीज़ हम लोगों ने एक्सपीरियंस किया थोड़े करीब से। और नेक्स्ट टाइम आएंगे तो और एक्टिविटीज़ वगैरह करेंगे। 1 hour later. One hour later. चलो क्या चाहिए? हाँ, क्या बोला था मैंने? रहेगा। A few minutes later. तो गाइस फाइनली हम लोग निकल गए यहाँ से अभी, और तो बीच साइड रेस्टोरेंट रहता है। बीच साइड रेस्टोरेंट में इट्स वेरी कॉस्टली, जैसे लुक लाइक जैसे अपने देश में रहते हैं गोवा समझ लो, और देखो जैसे बीच साइड रहता है महंगा ही रहता है, वैसे यहाँ पे भी थोड़ा महंगा कॉस्टली है। तो हम लोग निकल रहे हैं यहाँ से, अभी कुछ नहीं खाते हुए, देखते हैं बाहर कुछ मिला तो। खाली कॉफ़ी पिया हम लोगों ने बस, सॉरी कड़क चाय पिया था सेवड़ी का।
10 दिरहम का। तो अभी हम आए थे वहाँ से और जाएंगे यहाँ से एग्जिट मारते क्या? यहाँ से जा सकते हैं। ओके।